हेलो दोस्तों, मेरा नाम गुरपेश सिंह आपका यूनिवर्स टीवी के साथ। आज हम बात करेंगे हमारा सोलर सिस्टम, जो उनके प्लैनेट्स हैं, हमारा सन, हमारा यूनिवर्स। इनकी साउंड को हम अपने कानों से सुनेंगे। ये कहना गलत है कि इनकी जो सोलर सिस्टम की जो प्लैनेट्स हैं और यूनिवर्स की आवाज़ नहीं होती है। ये एक मैग्नेटिक वेव फॉर्म में पाई जाती हैं, जिनको हम अपने कानों से में सुन तो नहीं सकते, पर आज की जनरेशन में जो हमारे हाईटेक कंप्यूटर्स हैं वो इनको मैग्नेटिक फॉर्म से एक मैकेनिकल फॉर्म में इनको प्रोड्यूस कर सकते हैं, जिन्हों हम अपने कानों से सुन सकते हैं। तो हम सबसे पहले हमारे सबसे छोटे ग्रह मरकरी की आवाज़ सुनेंगे। यह है मरकरी की आवाज़। अब हम सुनेंगे वीनस की आवाज़। अब हम सुनेंगे हमारी अर्थ की आवाज़। अब हम सुनेंगे मार्स की आवाज़। अब हम सुनेंगे हमारे सबसे बड़े ग्रह जुपिटर की आवाज़। अब हम सुनेंगे हमारे सैटर्न की आवाज़। अब हम सुनेंगे यूरेनस की आवाज़। अब हम सुनेंगे सबसे दूर नेपच्यून वाला ग्रह ग्रह की आवाज़। नेपच्यून की आवाज़। अब हम सुनेंगे हमारे सबसे बड़ा स्टार सूर्य। सन। अब हम सुनेंगे प्लूटो की आवाज़, जो अब प्लैनेट नहीं है हमारे। दोस्तों, अब हम सुनेंगे हमारे मून की आवाज़, यानी चंद्र। अब हम सुनेंगे हमारे यूनिवर्स यानी ब्रह्मांड की आवाज़। अगर आपको ये वीडियो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।